ये दोनों खांसी की सिरप हैं। इसका नाम है रेल्टेस, इसका नाम है कोसोम ई। इन दोनों में क्या फ़र्क है? इसमें ये जो रेल्टेस है, इसमें शहद शामिल है, यानी अगर आपको खांसी हो रही है तो ये आप पी सकते हो। ठीक है, ये वो सिरप है। ये है कोसोम ई। ये ये भी खांसी का सिरप है, बलगमी खांसी के लिए। अगर आपको खांसी बलगम ही है तो आप ये यूज़ कर सकते हो।